कबाईली खबर पुख्तनख्वा में इंजमाम के बाद यहाँ अब मुल्क के दीर हिस्सों की तरह अदालती निजाम काम कर रहा है पोलिटिकल एजेंट्स के दफ्तर में मौजूद केसेज एक हुक्मनामे के तहत मकामी अदालतों में मुंतकिल कर दिए गए हैं हजरत गुल सालारजई के मुकदमा बाजोड़ की अदालत में मुंतकिल हुए हैं मगर वो निजाम में तब्दीली से मुतमिन नहीं लोग यहाँ मजबूरी से केसेस ला रहे हैं कुछ कमिश्नर ऑफिस से आगे हैं, लेकिन यहाँ लोगों की हौसला शिकनी हो रही है वो कला मुश्किल हालात के बावजूद कोशिश कर रहे हैं लेकिन जब तक अदालतों से फैसले नहीं आएंगे लोग इस निज़ाम से मुतमिन नहीं होंगे बाजोवड़ में वकला का कहना है कि किमामी सतह पर नए अदालती निज़ाम से आगाही ना होने की वजह से लोग अदालतों में आने से कतराते हैं यहाँ मुश्किल यह मुश्किल ये है कि आवाम जो है इस अदालती सिस्टम से अभी तक इतने वाकिफ नहीं है जितना होना चाहिए प्रोसीजर से का किसी को पता नहीं होता है कि एफआईआर किस तरह होता है या सेवल सूट किस तरह होता है किस तरह पुराने जमाने में जो है आम दरख्वास्त जो है ना वो एफ ए साहब को देते थे और उसमें वो समन जारी करते थे नए निज़ाम और अदालतों से अगरचा इन वकला को अपने इलाके में काम करने का मौका मिल रहा है जो अब तक दूसरे अजला में प्रैक्टिस कर रहे थे लेकिन उन्हें बुनियादी सहूलतों की कमी का सामना है बाजौड़ में अदालत एक हॉस्टल की इमारत में हंगामी बुनियादों पर कायम की गई है मुश्किल ये है कि यहाँ पे हमारे अदालतों के लिए कोई जगह नहीं है यहाँ पे चंद कमरों में पूरी डिस्ट्रिक्ट के जितनी भी अदालतें वो यहाँ लाए हैं वो बहुत महदूद कमरों में यहाँ पे रखे हुए हैं कबाइली अजला बनने से पहले इन इलाकों में जमीन के रिकार्ड का कोई निजाम मौजूद नहीं था जिसकी वजह से अब जमीनों के नए तनाज़ जन्म ले रहे हैं अदालती निजाम बिना किसी कागजी रिकार्ड के फैसला करने से खासिर है कई साइलिन कहते हैं कि इसीलिए जरगे के निजाम को ख़त्म नहीं होना चाहिए उनकी नज़र में जरगह कानूनी बारीकियों में पड़ने के बजाय सादा और फौरी इंसाफ देता है अदालत का जो सिस्टम है उससे लोगों का जो मसाइल है वो तो हल हो रही है लेकिन कई मसाइल ऐसे हैं जो अदालतों से नहीं हल हो रहे ना वो जर्ग से हल होते हैं अक्सर लोग बाजाड़ में अक्सर लोग जर्ग से खुश होते हैं अदालतों से नहीं खुश लोगों की शिकायत है कि पुलिस भी नए निजाम से पूरी तरह आगाह नहीं कदा निजाम ना कम की बाजाड़ की पुलिस की सलाहियतों में कमी है वो गैर तालीम याफ्ता गैर तरबियत याफ्ता है थानों में जो एफ आई आर काटी जा रही है उस पर वो दस्तखत भी नहीं कर सकते कबायली अजला में अमन वमान के लिए पहले से मौजूद लेवीज और खासादार फोर्सेस को पुलिस में जम किया गया है खैबर पुख्तनख्वा के सूबाई वजी कामरान बंगश का कहना है हकुमत की हकूमत पुलिस की तरबियत और उसे जदीद तकाजों से हम आहंग करने की कोशिश कर रही है उनको जो जरूरी सामान है जिनमें असला है वर्दी है वहाँ पे एक आवाम के साथ उनकी कनेक्टिविटी है हमने ये कोशिश की है कि वहाँ पे हम वो पुलिस ऑफिसर्स जो हमारी कबायली रवायात से हमारी पख्तूनों की रवायात से बाखबर हो इसके अलावा पुलिस की ट्रेनिंग के ऊपर हमने बहुत ज़बरदस्त काम किया कबाइली अजला में जजों को ताकीद की गई है कि सिविल और फौजदारी दोनों तरह के मुकदमत में कबायली रसूात और रिवाज को मद्दनज़र रखा जाए मुबसरिन के मुताबिक मुख्तलफ महकमों की बहाली और उनके लिए इमारतों की तमीर में पाँच से दस साल लग सकते हैं अलबतः उनकी नज़र में कबायली अजला का मुल्क के कानूनी निज़ाम से जुड़ जाना खुश आयन है